तो मुन्ना डायलॉग है, झुंड में तो सुअर आते हैं, शेर अकेला ही आता है। खा लीजिए। 3, 2, 1। झुंड में तो शेर आते हैं, डायरेक्टर सुअर खाता है। अरे खेबड़ी क्यों रे बदतमीज? ज्यादा बोल रहा है क्या? और दीदी मैंने खेबड़ी खा लेता हूँ यार। क्यों, तू कहीं जा रहा है क्या? नहीं। बैटरी लो, फिर बैटरी लो। अबे कितनी बैटरी लो? कितनी बैटरी ले चुके हो चाचा अब तक? अब तक 55। तो ये अपने कोरोना वायरस की वजह से हम सबको घर में रहना पड़ रहा है, जो कि अच्छी बात है। घर में रहो, सेफ रहो। लेकिन घर में कुछ ज्यादा होता नहीं है करने के लिए। तो मैंने क्या किया, मैंने अपने घर वालों से बात करनी शुरू करी। मुझे पता चला यार, काफी अच्छे लोग हैं मेरे घर वाले, काफी सही। तुम भी ट्राई करो। भाड़ में जाओ मगर भीड़ में मत जाओ, कोरोना वायरस फैल रहा है। साले मेरा कर्जा वापस कर। इतने दिनों में मेरा कर्जा वापस नहीं कर रहा है। बे अकड़ क्या रहा है इतना? और है ना, सर है ना, नीचे रख के बात कर। मेरी सारी वीडियोस हिंदी में होती है, इसका यह मतलब नहीं कि इंग्लिश इज नॉट कमिंग टू मी। इंग्लिश इज कमिंग टू मी। बॉस, शर्ट तो अच्छी लग रही है। छुट्टी नहीं मिलेगी। हाँ तो शर्ट ही तो अच्छी लग रही है, मुंह तो अब भी कुत्ते जैसा है। हेलो, पिज्जा हट। हाँ जी। पिज्जा है आपके पास? हाँ जी है। मजे हैं यार आपके तो। पिज्जा है आपके पास, सही है यार। जिंदगी के मौज लो और क्या। डॉक्टर साहब, प्लास्टिक सर्जरी कराने में कितना खर्चा आ जाएगा? ऐसे ही 2-2.5 लाख। अच्छा, और प्लास्टिक हम दें तो? बहन सुनना। हाँ बोल। यार मैं सोच रहा हूँ पापा से बोल के कुत्ता मांग। साले मेरा कर्जा वापस कर। अच्छा, अभी तो कोई पुलिस को फोन भी नहीं कर सकता कि सर मेरे घर चोरी हो गई, वरना पुलिस आकर उल्टा उसी को मारेगी। अबे साले तू कहाँ था? कौन कहता था कि हर रोज संडे जैसा होना चाहिए? हो गया भाई, अब खुश। संडे ही हो गया। ए भगवान, 2020 को डिलीट करके दोबारा इंस्टॉल करो, इसमें वायरस है। सर आप जैसा एक आदमी कुछ दिन पहले बिल बिना पे किए चला गया था। नहीं नहीं, मैं नहीं, कोई और होगा वो। नहीं सर, आप जैसा ही था सर, बिल्कुल एकदम। अच्छा हाँ। वो पहले ऐसे खड़ा हुआ था। हाँ सर, ऐसे खड़ा तो हुआ। हाँ, फिर वो ऐसे चला था। हाँ ऐसे चला। फिर वो ऐसे चला गया। हाँ सर ऐसे